जय श्री कृष्ण दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं खांसी की। आप देखोगे खांसी लोगों को जब परेशान करती है तो रात की नींद हराम कर देती है। सोते जागते खांसी खांसी, कभी भी कोई भी इम्पॉर्टेंट बात चल रही है बीच में खांसी आना शुरू हो जाता है। कभी किसी मीटिंग में बैठे हैं और अगर खांसी परेशान कर रही है तो उस समय वो बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग लगने लग जाता है, आपको भी और दूसरे लोगों को भी। और खांसी कितनी बार ऐसी होती है कि जैसे हमें खांसी का रोग हुआ, तकलीफ़ हुई और दवाई ली, तुरंत ही खांसी दूर हो जाती है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जब हमें सर्दी होती है, जुकाम होता है और जब हमारे गले में कफ बन चुका होता है, हम उस समय कोई ऐसी दवाइयाँ ले लेते हैं जो ज़्यादा हैवी होती है जुकाम को दूर करने के लिए। अब जुकाम तो दूर हो जाता है, लेकिन उस समय जो बलगम है वो गले में ही कहीं न कहीं, गले में, छाती में सूख जाता है ज़्यादा गर्माहट की वजह से। अब ऐसी खांसी हमेशा के लिए टिक जाती है, लंबे समय तक। आप देखना कुछ लोगों को हमेशा खांसते रहते हैं, हमेशा कहीं पर भी होंगे उन्हें खांसी आती ही रहती है। कई लोग ज़्यादातर जो सर्दी वाली चीज़ें, ठंडी चीज़ें ज़्यादा जिन्हें खाने का शौक़ है, उन्हें भी आप देखोगे खांसी लगी ही रहती है, हर समय खांसते रहते हैं। तो ये उपाय जो मैं आपको बताने के लिए जा रही हूँ, ये उपाय हर व्यक्ति के लिए रामबाण उपाय है। किसी को भी कैसी भी खांसी हुई हो, आप इस उपाय को करके देखें। आप देखेंगे तुरंत आपको राहत देखने के लिए मिल जाएगी। करना क्या है आपको? सबसे पहले आपको काला नमक लेना है। काला नमक आपके सांस लेने का जो ढंग है वो बिल्कुल नॉर्मल बना देता है। बहुत ही अच्छे से आप सांस लेने लग जाते हैं। गले में जो भी थोड़ा बहुत गंदगी पैदा हुई होती है उसको दूर कर देता है। 10 ग्राम आप काला नमक ले लें। ज़्यादा से ज़्यादा ले तो आप 15 से 20 ग्राम भी ले सकते हैं अगर आप ज़्यादा नमक लेते हैं तो, अन्यथा 10 ग्राम आप नमक ले लें। 40 ग्राम आपको अजवाइन लेनी है। 20 ग्राम आपको काली मिर्च लेनी है। 5-7 दाने आप उसमें इलायची के डाल दें। थोड़ा सा छोटा सा टुकड़ा उसमें आप 1 इंच जितना या 1.5 इंच जितना आप दालचीनी का उसमें टुकड़ा डाल दें। इन तमाम चीज़ों को आप अच्छे से ग्राइंड कर लें, अच्छे से पीस लें। पीस करके आप इन तमाम चीज़ों में अलसी का तेल डालें। अलसी का तेल डाल करके इसकी आप छोटी छोटी सी गोली बना लें। गोली बनाने में यदि आपको तकलीफ़ पड़ती है तो आप थोड़ा सा इसमें आटा मिक्स कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप इन गोलियों को आसानी से बना सकें। गोली आपको ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, बिल्कुल छोटी छोटी सी गोलियां बनानी है। और 2 गोली जो आपने हाजमोला की गोली देखी होगी, 1 ग्राम या 1.5 ग्राम की जो गोलियां आती हैं, इस माप की आप गोली बना लें और ऐसी गोली आप मुंह में रखा करें। सोते समय भी आप इस गोली को मुंह में रखें। इस गोली को मुंह में रखने से कैसी भी, कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना आ रही हो, आपको तुरंत राहत देखने के लिए मिल जाएगी। यदि आप इस टाइप की गोली ना भी बना सके तो मैं आपको एक साधारण सा उपाय बताऊं। बहुत ज़्यादा यदि आपको खांसी परेशान कर रही है तो आप लौंग ले लें। लौंग को आप अच्छे से पीस लें और लौंग में आप थोड़ा सा आटा मिलाएं और इसकी आप छोटी छोटी सी गोली बना लें। और इस गोली को भी यदि आप मुंह में रखते हैं तो इससे भी खांसी में आपको राहत मिल जाएगी। सिर्फ आपको लौंग लेनी है। अगर आप ज़्यादा चीज़ें इकट्ठा ना कर पाएँ तो लौंग भी खांसी के लिए रामबाण उपाय है। गोली ना बना पाए, साधारण यदि आप लौंग भी रखते हैं मुंह में तो भी बहुत अच्छा है। हाँ, गोली बनाते टाइम एक बात का खास ध्यान रखें, उसमें थोड़ा सा काला नमक ज़रूर डाल दें। सिर्फ लौंग और काला नमक, इन 2 चीज़ों को मिक्स करके भी आप गोली बना सकते हैं। गोली बनाने के लिए जिस भी चीज़ की आपको आवश्यकता लगती है, जैसे कोई भी आपको आटा ऐड करना है तो आप उसको कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही कम प्रमाण में।
आप देखेंगे पुरानी से पुरानी खांसी में भी आपको राहत मिल जाएगी। पानी जब भी आप पीते हैं ठंडा पानी ना पिएं, थोड़ा गुनगुना पानी पीने का रखें, पानी में थोड़ा सा नमक डालें। ऐसा करने से भी आपको राहत मिलेगी। करके देखें। कोई ऐसी बात हो जो समझ में ना आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछिए अवश्य। जय श्री कृष्ण।